हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लाया हूँ। दोस्तों, ये सैमसंग का कलर टेलीविज़न है जिसमें EST स्पार्क कर रहा था। दोस्तों, तो जब मैंने इसको खोला तो देखा क्या कि EST में एक जगह छोटा सा होल बना था। दोस्तों, मैंने उसकी जगह पर एरो लाइट डाल दिया और एरो लाइट डालने के बाद उसको 10 घंटे छोड़ दिया। देखिए दोस्तों, मैंने जो एरो लाइट डाला है मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, एरो लाइट जो है सो लगा हुआ है। दोस्तों, एरो लाइट डालने के बाद इसका स्पार्क सॉल्यूशन तो समाप्त हो गया दोस्तों, लेकिन ऑडियो जो है नहीं आ रहा था। दोस्तों, तो इसके लिए सबसे पहले मैंने चेक किया कि ऑडियो पर जो है करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है। दोस्तों, तो इसके लिए मैं फिर आगे बताता हूँ। दोस्तों, मैंने सबसे पहले मीटर का जो है नेगेटिव ग्राउंड कर दिया है। दोस्तों, ये नेगेटिव फुल है। दोस्तों, इसे मैं ग्राउंड कर देता हूँ। ग्राउंड करने के बाद दोस्तों, सबसे पहले जो है सो हम ऑडियो आईसी का जो पिन नंबर 5 है, 203 ऑडियो आईसी लगा हुआ है। दोस्तों, इसका जो पिन नंबर 5 है इस पे मैं सबसे पहले वोल्टेज चेक करता हूँ कि यहाँ वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ जो है 16 वोल्ट आ रहा है। 16 वोल्ट आ रहा है। दोस्तों, 16 वोल्ट आ रहा है। इसका जो 3 नंबर पिन होता है दोस्तों, वो ग्राउंड होता है। दोस्तों, इसके बाद मैंने यहाँ पे इसके जो 1 नंबर पिन है दोस्तों, 1 नंबर, इस पर मैंने हाथ रखा तो ऑडियो के बाद उस समय में नहीं आ रहा था, लेकिन अभी आ रहा है। दोस्तों, देखिए अभी आ रहा है, आप सुन रहे हैं। दोस्तों, इसके बाद जो है सो मैंने इस आईसी को चेंज कर दिया। इसमें 203 आईसी लगा हुआ था। दोस्तों, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, 203 आईसी इसमें लगा हुआ था। लाइट की वजह से सही नहीं दिखा रहा है दोस्तों, लेकिन मैंने ये आईसी इसका चेंज किया। चेंज करने के बाद दोस्तों, इसका जो स्पार्क करने वाला सॉल्यूशन था वो भी समाप्त हो गया और ऑडियो भी आ गए। देखिए दोस्तों, मैं अभी आपको इसका पिक्चर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसका फिगर भी आ चुका है और ऑडियो भी आ गया है। दोस्तों, अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, लाइक भी कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद।